computers actually are already much smarter than people on so many dimensions. We just keep moving the goalposts. They wanted to see if they could create their own anime film without actually sitting down and drawing and animating. There is actually an interpretive element to what the AI is doing. So it's not like I'm killing someone's job. I'm just making my life easier. Yeah, we're almost at the point where we wish Skynet was real, so it could put us all out of our misery. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. तो लगभग दो महीने पहले मैंने एक वीडियो डाला था जहाँ पे मैंने मेरा जो हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस है विथ AI एज ए प्रोफेशनल इंडियन ग्राफिक डिजाइनर वो मैंने शेयर किया था. एंड मैंने कहा था कि AI इज मेकिंग आर लाइफ ईजियर बट लाइक एनी गुड मैजिक ट्रिक इट वॉज जस्ट डिसेप्शन. तो मॉरल ऑफ द स्टोरी, AI इज वेरी डेंजरस. अभी आप बोलोगे भाई आपने तो पूरा यू टर्न ले लिया कि दो महीने पहले बोल रहे थे कि AI इज मेकिंग आर लाइफ ईजियर और अभी बोल रहे हो कि AI इज वेरी डेंजरस. एक्चुअली हुआ ये था कि जनवरी फर्स्ट डे ऑफ दिस ईयर मुझे इंस्टाग्राम में द क्विंट से मैसेज आया था फॉर ए पॉडकास्ट रिगार्डिंग AI. एंड ऑफकोर्स मैंने हाँ बोला एंड आई थैंक प्रतीक भाई फॉर द अपॉर्चुनिटी. बट देन मुझे पता चला कि उस पॉडकास्ट में मेरे साथ होंगे डॉक्टर अनुपम गुहा फ्रॉम मुंबई IIT. Who himself is an AI researcher who is shifting to AI policy research. और उस podcast में मेरे साथ उन्होंने कुछ ऐसी बातें करी हैं जिसने मेरा जो point of view है towards AI वो पूरा change कर दिया. देखिए recently Corridor Crew ने भी एक video डाला था anime rock paper scissor और उस video को लेके ना बहुत controversy हो गया कि they used some other anime and उस एनिमे को लेके उन्होंने AI में फीड किया without taking permission of that AI owners और फिर उन्होंने अपना video बनाया. The style for this one is actually pulled from an old anime, Vampire Hunter D Bloodlust. But in the process, we learned that like if you wanted to create your own style and generate it, you only have to draw about 50 to 60 pictures of your character. तो इसमें बहुत सारे ethics का, copyright का बहुत सारा questions आ रहा है and which is logical, right? ये आना ही चाहिए. But उससे भी interesting जो question, जो age old question चला आ रहा था कि is AI taking creative jobs in the market? तो देखिए ऑब्वियसली जो कॉरिडोर क्रू है उन्होंने दिखाया कि यूजिंग AI दे कैन मेक एन एनिमे. तो क्या एनिमे आर्टिस्ट का जॉब चला गया? बट वैसा नहीं है. उन्होंने ना अपने चैनल में एक वीडियो भी डाला है कि उन्होंने कैसे बनाया बिहाइंड द सीन्स ऑफ देयर ओन वीडियो. तो आपको पता चलेगा कि इट इज़ नॉट लाइक कि एक बटन दबाया और वीडियो बन गया. देर आर सो मेनी प्रॉब्लम सॉल्विंग्स, देर आर सो मेनी डिसीजन मेकिंग टू डू इन द प्रोसेस. AI इज जस्ट मेकिंग देयर लाइफ ईजियर एंड AI इज enabling them to do an anime, jabki they are not professional anime makers or anime creators. Again, coming back to the point ki is it ethical, jo question hai. Abhi dekhiye, to be frank, mujhe nahi pata, iska answer mere paas nahi hai ki ye kitna ethical hai aur kya hona chahiye, kya nahi hona chahiye. But agar hum log ethics ke bare mein baat kar rahe hain and agar isse hum log ko problem ho raha hai ki somebody is taking someone's work and feeding it to the AI, देन इमेजिन कीजिए कि अगर आपके साथ ऐसा हुआ कि AI के वजह से आपको जेल हो गया या फिर AI ने आपको ऐसा मेडिसिन दे दिया जिसके वजह से आपको कुछ हेल्थ प्रॉब्लम्स हो गए, तब क्या होगा? Amazon ने सीक्रेटली AI का यूज़ किया था फॉर हायरिंग और बाद में पता चला कि वो जो AI था ना वो बायस था. वो AI ने फीमेल कैंडिडेट्स को ऐसे ही रिजेक्ट कर दिया. US में AI का यूज़ हो रहा है टू सॉल्व क्रिमिनल केसेस and AI is sending more black people to jail. देखिए ये सारी चीजें ना रियलिटी में हो रही है और इंडिया में भी होने जा रही है and this is a fact. Because according to Dr. Anupam Guha, there is nothing intelligent in artificial intelligence. It is just a pattern recognition software, machine learning. एक pattern recognize करने वाला एक technique है. It's like a parrot. इसको जो सिखाएंगे वही बोलेगा, वही करेगा. वो अपना दिमाग नहीं लगा सकता. एंड डॉक्टर अनुपम गुहा इज नॉट लाइक यू एंड मी कि ऐसे यूट्यूब में कैमरा ऑन करके वीडियो बना के कुछ भी बोल दिया. ही इज द रियल डील. ही डिड हिज होमवर्क एंड ही मेड हिज करियर आउट ऑफ दिस. देखिए जब तक AI रहेगी तब तक एथिक्स के बारे में बातें होती रहेंगी, पॉलिसीज बनेगी बिगड़ेगी. बट जो मैं हमेशा बोलता हूँ कि सरफेस लेवल की बातें नहीं करते हैं, AI का जो रियल डेंजर है उसको समझते हैं. एंड मैंने ये वीडियो बनाया है टू एनकरेज यू टू गो लिसन टू दैट पॉडकास्ट. ये कोई प्लग नहीं है. अगर प्लग होता तो जब पॉडकास्ट निकलता तभी मैं ये वीडियो बना देता, ऐसी कोई बात नहीं है. रिसेंटली ये जो कॉरिडोर क्रू का कंट्रोवर्सी हो गया था या फिर मैं अपने प्रोफेशन में डे टू डे बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा कॉन्वर्सेशन हो रहा है, तो मैंने सोचा कि वो पॉडकास्ट को थोड़ा अटेंशन देना चाहिए. इट्स अ गुड कॉन्टेंट.
इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और पॉडकास्ट का लिंक मैं नीचे डाल दूंगा, आप लोग जाके एक बार देखिए, आई एम श्योर आप लोग थोड़ा तो एनलाइटन होंगे। सो दिस इज शमीम, यू वॉचिंग की बाकी भी, सी यू नेक्स्ट वीक। A little tough, I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like